खांसी बड़ी पुरानी। मेरे मोहतरम भाइयों, जिसको खांसी है ना, चाहे रेशे वाली है चाहे खुश्क है, ये दवाई बना लो, वल्लाह आप मुझे जिंदगी भर दुआएं दोगे। 5 चीजें हैं। 1 गिलास पानी लो, 1 गिलास पानी, 10 बादाम और 10 छुआरे, इसको ग्राइंड कर लो, बल्कि इसको पानी में डालो, 1 चम्मच उसमें हल्दी डालो और 2 चम्मच उसमें गुड़ मिलाओ। इन सारी चीजों को ग्राइंड कर लो। इन सारी चीजों को बिल्कुल ग्राइंड करके ये शेक, वाटर शेक बन जाएगा। इसको मिट्टी की हांडी में डाल के पका लो। इतना पकाओ कि 1 गिलास पानी आधा रह जाए, दवाई बन गई। इसको ठंडा करो, 1 चम्मच 2-2 घंटे के बाद मुंह में रख के चूसते रहो। 5 चीजें, 1 गिलास पानी है, 10 बादाम है, 10 छुआरे हैं, 1 चम्मच हल्दी है और 2 चम्मच गुड़ है। इसको ग्राइंड करेंगे, मिट्टी की हांडी में डालेंगे, इतना पकाएंगे कि 1 गिलास आधा रह जाए। इसको ठंडा करो। वल्लाह इतना जबरदस्त नुस्खा है खांसी के लिए। ये जिस बंदे ने बनाया उसने मुझे दुआएं दी हैं। ये मेरा अपना नुस्खा है और अल्हम्दुलिल्लाह इसको गोल्डन मिल्क कहते हैं। दुनिया में अल्हम्दुलिल्लाह इतना वायरल हुआ, अल्हम्दुलिल्लाह आप भी पिएंगे, आप भी दुआएं देंगे। 1 गिलास दूध लो, आधी चाय की चम्मच हल्दी, आधी चाय की चम्मच दालचीनी, आधी चाय की चम्मच सौंफ, 2 सब्ज इलायचियाँ और 2 लौंग। इसको इतना पकाओ कि 1 गिलास दूध पौना रह जाए। इसमें शहद और गुड़ मिलाओ। मेरे मोहतरम भाइयों, जो अफोर्ड कर सकते हैं, जब दूध उबल रहा हो 1 चुटकी उसमें ज़ाफ़रान डाल दो। यकीन जानो, जो लोग कहते हैं ना ताकत नहीं आती, ये नहीं होता, वो नहीं होता, सिर्फ ये 4 चीज़ें आप सिर्फ 1 महीना खा के देख लो, वल्लाह ये हर किस्म की ताकत के लिए है। आपके पट्ठों की कमज़ोरी, आपकी हड्डियों की कमज़ोरी, आपके दिमाग की कमज़ोरी, आपके जहन की कमज़ोरी, आपके असाब की कमज़ोरी और सबसे बढ़ के मर्दाना कमज़ोरी, उसकी बेहतरीन दवाई है। बताओ, इसमें कोई केमिकल है? कोई नुकसानदेह चीज़ है? जिसको जोड़ों का दर्द है, जिसको गुर्दों की तकलीफ है, कोई मसला है, कोई कमज़ोरी है, ये चीज़ें खा के देख लो। सिर्फ एक बात का एहतमाम कीजिएगा, जब आपका बदन प्रॉपर काम करना छोड़ देता है, जब आप लोग बीमार हो जाते हैं, उस वक्त कुछ चीज़ें हज़म नहीं होती, हज़म नहीं होती, तो पहले उस बीमारी का इलाज करना चाहिए, फिर ये ताकत की चीज़ें खानी चाहिए। जैसे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक बार एक सहाबी के बाग में गए, वो ताज़ा खजूरों का गोशा लेके आया, तो हज़रत अली गोशे में से खजूर खाने लगे, तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसको मना कर दिया, ए अली आप ना खाओ, क्योंकि अभी आप बीमारी से उठे हो, तो आप ये मत खाओ। उनके लिए बासी पानी मंगवाया गया था और उनके लिए तलबीना मंगवाया गया था। तो मेरे मोहतरम भाइयों, सेहतमंद हो और कमज़ोरी हो गई है, यानी कोई बड़ी बीमारी नहीं है, जिगर ख़राब नहीं है, मैदा ख़राब नहीं है, गुर्दे ख़राब नहीं है, तो ऐसी सूरत में अगर कोई ऑर्गन ख़राब है तो पहले उस ऑर्गन का इलाज कराओ और उसके बाद ये चीज़ें खाओ। नज़ला या ज़ुकाम है, सिर्फ लंबा सजदा करो। सिर्फ ये जो हड्डी मैंने यहाँ बताई थी, अक्सर लोगों के नाक की हड्डी का मसला होता है। नाक की हड्डी जो है, जिसको नेज़ल पॉलिप्स कहते हैं, ये बढ़ जाती है। मेरे मोहतरम भाइयों, सर्जरी ना कराओ, सिर्फ लंबा सजदा करो, ये इसका बेहतरीन इलाज है। और 2 दवाइयाँ बनाओ, 2 दवाइयाँ बनाओ। बादाम भुने हुए चने, बादाम भुने हुए चने और 7 खजूर। 1 छटांग बादाम लो, और 1 छटांग भुने हुए चने लो, उसमें 10 से 12 बादाम लो, 6 से 7 खजूरें लो। ये पूरे दिन में ख़त्म करो। और दूसरे नंबर पे इसके लिए कावा बनाओ। 2 कप पानी लो, उसमें 1 इंच का टुकड़ा अदरक का, 3 इंच की 2 डंडियाँ दालचीनी की, और इसमें 1 इंच 3 तुरियाँ लहसुन की। अदरक, लहसुन, दालचीनी, इसको अच्छी तरह, और 2 लौंग, इसको अच्छी तरह पकाओ। इसमें शहद या गुड़ मिला के ये कावा सुबह भी, दोपहर भी, शाम भी 3 टाइम पियो। इंशाल्लाह ये बेहतरीन इलाज है। और खाली लौंग की भाप लो, लौंग पानी में डाल के उबाल लो, उसकी स्टीम लो। और किसी भाई का कोई सवाल है?